तो राम राम सभी भाइयों को। तो दोस्तों आज हमारे 301 दिन कंप्लीट हो गए हैं ट्री प्लांटेशन 365 डेज चैलेंज के। और दोस्तों 301 दिन पूरे होने के साथ साथ हमारे आज 750 पेड़ भी कंप्लीट हो गए हैं। और जो हमारा 1000 पेड़ का टारगेट है वो भी जल्दी कंप्लीट होगा। बट अब क्या है, अब हमारे पास सिर्फ 64 दिन बचे हैं हमारे टारगेट को पूरा होने में। तो उस 64 दिन में हमें लगभग 250 पेड़ लगाने हैं। तो उसके लिए हमें बीच बीच में कभी 5, कभी 10, कभी 15 ऐसे पेड़ लगाने पड़ेंगे। तो कोई भी भाई अगर सहयोग करना चाहे, हमारे साथ हमारी मदद करना चाहे वो सैटरडे संडे को जब भी किसी को वक्त मिले तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मुझे मैसेज कर सकते हैं। जो लोग मुझे पर्सनली जानते हैं वो, या तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम कर सकते हैं या यूट्यूब पर मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो दोस्तों हमारा जो 1000 पेड़ का टारगेट है हम वो ज़रूर पूरा करेंगे। तो दोस्तों ये टारगेट पूरा होने के बाद भी हमें जब भी वक्त मिलेगा हम रोज़ पेड़ लगाते रहेंगे, या जब भी हम फ्री होंगे तभी पेड़ लगाएंगे। इस टारगेट के बाद भी हम पेड़ इसलिए लगाते रहेंगे क्योंकि देखिए ये एक तो हमारी दिनचर्या में बन चुका है, अब हमें रोज़ पेड़ लगाने की आदत पड़ चुकी है। और दूसरा, यही पेड़ हमारे फ्यूचर में काम आएंगे, यही पेड़ हमारे पोल्यूशन को कम करेंगे, यही पेड़ हमारी जो एयर की क्वालिटी है उसको अच्छा करेंगे, और यही पेड़ हमारे आने वाले वक्त में टेम्परेचर को कम करेंगे। तो धन्यवाद दोस्तों, हम रोज़ पेड़ लगा रहे हैं, आप ऐसी सपोर्ट करते रहें, हम ऐसी पेड़ लगाते रहेंगे। थैंक यू।